गाइस ये चेक करो, आज दिखाता हूँ मैं आपको सुपर बाइक का लाइनअप। सुपर बाइक्स जैसे ये खड़ी है ना, और भी बहुत सारी सुपर बाइक्स दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। R15 ये हो गई हायाबुसा, ठीक है। ये देखो GSX सुजुकी की है, सुजुकी की GSX S750 भाई। ये कावासाकी का ओल्ड मॉडल जो अब तो बन ही नहीं रहा, ये अब तो आ ही नहीं रहा। ये ZZR 1400 भाई साहब, ये देख रहे हो कितनी बल्की है, इसकी बॉडी इतनी बल्की है ना भाई। और 4 सिलेंडर